लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका फिर से स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज हम बात करेंगे सर्दी खांसी का रामबाण इलाज। ये 3 आयुर्वेदिक काढ़े, इसका मैं बनाने का तरीका भी आपको बता रहा हूं, किस तरह इस काढ़े को आपको बनाना है। तो आइए शुरू करते हैं। सर्दी के मौसम में कई तरह की समस्याएं होने लगती हैं। दरअसल सर्दियों में हमारी इम्यूनिटी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है, जिसके कारण कई तरह की बीमारियां और संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। इस मौसम में सर्दी, खांसी, जुखाम की परेशानी होना आम बात है, लेकिन अगर ये समस्या ज़्यादा बढ़ जाए तो इससे छाती में कफ जमने और सांस की तकलीफ हो सकती है। ज़्यादातर लोग सर्दी खांसी होने पर दवाइयाँ या खांसी कफ सिरप का सेवन करते हैं, लेकिन आप चाहें तो सर्दी दूर करने के लिए आयुर्वेदिक काढ़े का सेवन कर सकते हैं। इन काढ़ों को पीने से आपकी इम्यूनिटी मजबूत होगी। आज हम खांसी दूर करने के लिए खांसी आपको सर्दी 3 तरह के आपको आयुर्वेदिक काढ़े बनाने की विधि हम बता रहे हैं। तो सबसे पहले है अदरक का काढ़ा। सर्दी खांसी की समस्या को दूर करने के लिए अदरक का काढ़ा पीना अच्छा विकल्प हो सकता है। अदरक का काढ़ा सेहत के लिए बहुत लाभकारी होता है। अदरक में एंटीबैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं, जिससे सर्दी खांसी खत्म होती है। अदरक की तासीर भी गर्म होती है, इसलिए यह शरीर को गर्माहट देता है। अदरक का काढ़ा पीने से गले की खराश और गले में दर्द से भी राहत मिलती है। अदरक का काढ़ा बनाने के लिए एक पैन में 1 गिलास पानी डाल के उबाल लें। फिर इसमें अदरक, तुलसी, काली मिर्च, अजवाइन और हल्दी डालकर उबालें। जब काढ़ा आधा रह जाए तो इसे छान लें। फिर इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और शहद मिलाएं। अगर आपको डायबिटीज है तो आपको शहद नहीं मिलाना है। दिन में 2 बार इस काढ़े का पीने से सर्दी खांसी की परेशानी दूर हो जाएगी। दूसरा हमारा काढ़ा है लौंग और काली मिर्च का काढ़ा। सर्दी खांसी दूर करने के लिए लौंग और काली मिर्च का काढ़ा पिया जा सकता है। ये जुकाम और पेट में दर्द को भी कम करने में आपकी मदद कर सकता है। दरअसल लौंग और काली मिर्च की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसे पीने से सर्दी खांसी जैसी समस्याएं दूर होती हैं। इस काढ़े को बनाने के लिए पैन में 1 गिलास पानी डालकर उबाल लें। इसके लिए इसमें 2 लौंग, 3-4 काली मिर्च के दाने, 1 इलायची और आधा चम्मच चाय पत्ती डालें। इसमें 4-5 तुलसी की पत्ती, 1 टुकड़ा अदरक और थोड़ा सा गुड़ का टुकड़ा डालकर अच्छी तरह से उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो इसे गिलास में छान कर पिएं। इससे सर्दी खांसी और गले की खराश से जल्द आराम मिलेगा। नंबर 3 है अजवाइन का काढ़ा। सर्दी खांसी की परेशानी को दूर करने के लिए आप अजवाइन का काढ़ा भी पी सकते हैं। अजवाइन का काढ़ा आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फायदेमंद है। बच्चों को सर्दी खांसी होने पर उन्हें भी अजवाइन का काढ़ा दिया जा सकता है। ये सर्दी जुकाम के साथ साथ पेट में दर्द को भी कम करता है। अजवाइन का काढ़ा बनाने के लिए एक पैन में 1 गिलास पानी डालकर अच्छी तरह से उबाल लें। फिर इसमें आधा चम्मच अजवाइन और थोड़ा सा गुड़ डालकर उबालें। जब पानी आधा रह जाए तो इसे गिलास में छानकर पी जाएं। इससे सर्दी खांसी और कफ की समस्या जड़ से दूर होगी। अगर आप सर्दी खांसी और बुखार जैसी समस्याओं से परेशान हैं तो आप इन काढ़ों का सेवन कर सकते हैं। इन काढ़ों को पीने से इम्यूनिटी मजबूत होती है और बीमारियों से लड़ने में मदद मिलती है। तो ये था हमारा 3 आयुर्वेदिक काढ़ा जो आपके लिए सर्दी खांसी और गले की खराश में फ़ायदेमंद है। मैं एक काढ़ा यूज करता हूँ, एक दिन एक, दूसरे दिन दूसरा, या फिर रेगुलर जो है ना, वो उससे फ़ायदा हमारे को भी हुआ और वही हम जो रिकमेंडेशन
आप लोगों को देते हैं। ये हमारे पेशेंट को फ़ायदा हुआ है, वही रिकमेंडेशन हम आपको दे रहे हैं। फिर मैं आपसे बोलना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हमारे वीडियोस अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। धन्यवाद।